हुजूर फरमाने लगे, तुम्हें पता है तुम्हें जो रिस्क दिया जाता है वो तुम्हारे ज़ईफों की वजह से दिया जाता है। ये जो तुम्हारे घर में पैसे आते हैं, ये जो तुम पर फजल होता है, ये जो लोग तुम्हारा इकराम करते हैं, ये जो दुनिया तुम्हारे लिए उठ के खड़ी होती है, और ये जो लोग तुम्हें एजाज देते हैं, और ये जो तुम्हारी झोलियां भरी रहती हैं, हुजूर फरमाने लगे तुम्हारे ज़ईफों की वजह से रिस्क दिया जाता है। याद रखना, हर चीज के पीछे मेहनत नहीं होती, बहुत सारी चीजों के पीछे दुआ भी होती है। कभी माँ के हाथ उठे थे, उसने कहा था अल्लाह मेरे पुत्र में ना दही को सांभे आना जाए। कभी बाप ने कहा था कि इसने मेरी खिदमत की है, भूखा नहीं मरेगा कभी भी।